Welcome back, children, in this English class, and this is page number 23 of your reader book. So, everybody open at page number 23 of your reader book, and now this is the turn of understanding of the chapter. The chapter is the sailing trip. So, let's start with the new words. The very first word is साउंड, SOUND, साउंड. साउंड यानी कि आवाज़. जब किसी चीज़ से या कहीं से कोई आवाज़ होती है तो हम उसे साउंड कहते हैं. साउंड कभी लाउड भी हो सकता है, कभी लो भी हो सकता है. ठीक है. फिर द नेक्स्ट वर्ड इज़ टिकट. टिकट क्या होता है? जब हम किसी भी व्हीकल पर जाते हैं तो उसके लिए हमें टिकट लेनी पड़ती है, या फिर किसी चीज़ का एक तरह का वो परमिशन रहता है जो एक स्लिप के फॉर्म में हमें दिया जाता है, उसे हम टिकट कहते हैं. आप चाहे शिप पे जा रहे हो, ट्रेन पे जा रहे हो, या फिर किसी एरोप्लेन से जा रहे हो तो आपको टिकट लेनी पड़ती है, तो दैट इज़ टिकट. एंड ड्राउन. ड्राउन क्या होता है? DROWN. ड्राउन यानी कि डूबना, पानी में डूबना. उसके लिए कौन सा वर्ड होता है? ड्राउन. एंड द नेक्स्ट वर्ड इज चिल्ड्रेन. चिल्ड्रेन क्या है? चिल्ड्रेन प्लूरल नंबर है चाइल्ड का. चाइल्ड यानी कि एक बच्चे को हम कहते हैं, लेकिन एक से ज़्यादा जब होता है तो हम उसे चिल्ड्रेन कहते हैं. ओके. तो प्लूरल फॉर्म है. जैसे वन एंड मेनी होता है, एक चीज़ अगर कोई होती है तो हम उसे वन कहते हैं, और एक से ज़्यादा होता है तो मेनी. उसी तरह से सिंगुलर और प्लूरल भी होते हैं. एक चीज़ होती है तो हम उसे सिंगुलर नंबर में कहते हैं, और एक से ज़्यादा होती है तो प्लूरल कहते हैं. तो चाइल्ड सिंगुलर नंबर है और चिल्ड्रेन जो है प्लूरल नंबर है. एक रहेगा तो चाइल्ड कहेंगे, एक से ज़्यादा रहेगा यानी अगर दो भी रहेगा तो हम उसे चिल्ड्रेन कहेंगे. द नेक्स्ट इज़ फ्रेंड. FRIEND. फ्रेंड. फ्रेंड. फ्रेंड का मतलब दोस्त. बहुत सिंपल वर्ड है. द नेक्स्ट इज सेफ. SAFE. सेफ यानी कि सुरक्षित. एंड द लास्ट वन इज रीच. REACH. रीच यानी कि पहुंचना, किसी डेस्टिनेशन पे, किस मंजिल तक पहुंचना. रीच, कहीं भी पहुंचने को कहते हैं रीच. ओके. नाउ कम टू द फर्स्ट पैराग्राफ. Avi and Kamna are going on a trip to Goa. The title is The Sailing Trip. The Sailing Trip. सेल किसको कहते हैं? जब कोई व्हीकल जो है पानी पे चलती है तो हम उसे सेलिंग कहते हैं. सेल होना, जैसे बोट है, स्ट्रीम है, या फिर शिप है. तो यहाँ पे शिप के बारे में जो है स्टोरी में जो बताया गया है, सेलिंग ट्रिप क्यों कहा गया है? क्योंकि ये शिप जो है वो पानी पे चलती है और इसलिए उसको सेलिंग ट्रिप कहा गया. यानी कि ये जो ट्रिप है, उनकी जो यात्रा है, जर्नी जो है वो किससे है? वो सेलिंग यानी शिप के ऊपर है. इसमें दो बच्चे हैं. ठीक है. इन दो बच्चों की कहानी, यानी कि ये दोनों दे आर ब्रदर एंड सिस्टर. अवी एंड कामना. अवी इज़ ब्रदर एंड कामना इज़ सिस्टर. तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं. यू ऑल रीड अलॉन्ग विद मी. अवी एंड कामना आर गोइंग ऑन अ ट्रिप टू गोवा. अवी और कामना दोनों भाई बहन हैं. दे आर ब्रदर एंड सिस्टर एंड दे आर गोइंग ऑन अ ट्रिप टू गोवा. वो गोवा की ट्रिप में जा रहे हैं. जैसे हम लोग कहीं घूमने के लिए जाते हैं, एक ट्रिप बनाते हैं. ओके. तो ये बच्चे भी उसी तरह से, ये दोनों भाई बहन भी उसी तरह से गोवा की ट्रिप में जा रहे हैं. अवी सेज आई वॉन्ट टू सेल ऑन अ शिप. अवी कहता है कि आई वॉन्ट टू सेल ऑन अ शिप. उसे शिप पे जाना अच्छा लगता है, यानी कि उसे शिप की जो सेलिंग है वो पसंद है, एन्जॉय करता है वो. यहाँ पे उसके किसको शो कर रहा है? उसके उसके लाइक्स को शो कर रहा है. यानी कि अवी की जो पसंद है वो क्या है? वो सेलिंग है. यानी कि शिप की जो सेलिंग होती है वो उसे पसंद है. और फिर नेक्स्ट क्या कह रहा है? लेट अस गो बाय शिप. लेट अस गो बाय शिप यानी कि वो अपनी चॉइस को बता रहा है कि चलो हम लोग शिप से चलते हैं. गोवा जो जाना है वो हम किससे चलते हैं? अपनी चॉइस को बता रहा है, अपनी लाइक्स को बता रहा है. बट कामना वॉन्ट्स टू गो बाय ट्रेन. लेकिन जो सिस्टर जो है कामना है, वो किससे जाना चाहती है? वो ट्रेन से जाना चाहती है.
आई लाइक द साउंड ऑफ द ट्रेन, वो कहती कि मुझे ट्रेन की जो आवाज़ होती है वो मुझे पसंद है। वेन इट मूव्स ऑन अ रेल ट्रैक, जब वो रेल ट्रैक पर, या रेल ट्रैक किसे कहते हैं, रेल ट्रैक यानी कि पटरियों पे, जब रेल ट्रैक पे यानी कि जब पटरियों पे ट्रेन चलती है तो कामना को उसकी आवाज़ बहुत अच्छी लगती है। जो छुक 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 की आवाज़ होती है, कामना को वो पसंद है। तो इस कामना का लाइक्स क्या है, ट्रेन है, इसकी चॉइस है ट्रेन, और अभी की चॉइस है शिप। दोनों की अलग अलग चॉइस है। फादर देखो क्या करते हैं, फादर क्या डिसाइड करते हैं। पहले कामना क्या करी, शी सेज, ये कहती है कि मुझे जब रेल यानी कि ट्रेन जब पटरियों पर चलती है तो मुझे उसकी आवाज़ अच्छी लगती है। वो अपनी चॉइस बताती है, अपने लाइक्स को जाहिर कर रही है यहाँ पर। फादर आ जाते हैं, ठीक है, जब ये बच्चे दोनों बात करें तो इतने में फादर आ जाते हैं और क्या कहते हैं, फादर कम्स इनटू द रूम, ही हैज़ टिकट्स इन हिज हैंड। फादर आ जाती हैं और उनके हाथ में टिकट्स होते हैं। चिल्ड्रेन, और वो बच्चों से कहते हैं, चिल्ड्रेन वी आर गोइंग टू गोवा ऑन फ्राइडे, हम लोग फ्राइडे को गोवा जा रहे हैं। ही सेज, वह कहते हैं यानी फादर कहते हैं। हाउ आर वी गोइंग पापा, आस्क्स अवी, अभी पूछता है फादर से कि पापा हम लोग कैसे जा रहे हैं। हाउ आर वी गोइंग मतलब कैसे जा रहे हैं, किस मोड से, मतलब कहने का मतलब है किस चीज़ से हम जा रहे हैं, किस तरीके से, एरोप्लेन से जा रहे हैं, शिप से जा रहे हैं, ट्रेन से जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं। आस्क अभी, वी आर गोइंग बाय शिप सेज फादर, फादर कहते हैं कि हम शिप से जा रहे हैं, ठीक है। फादर बता देते हैं किस मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट से ये लोग जाने वाले हैं। बट पापा आई वॉन्ट टू गो बाय ट्रेन सेज कामना, लेकिन फिर कामना अपनी चॉइस बताती है कि हम जो है, मैं जो है ट्रेन से जाना चाहती हूँ। देखो फादर दोनों ही बच्चों का ख्याल रखते हैं और क्या बताते हैं, देखो ओके, माई डियर वी आर कमिंग बैक बाय ट्रेन, फादर कहते हैं, फादर के पास दोनों ही बच्चों का के लाइक्स और डिसलाइक्स का ख्याल है, ठीक है। वो कहते हैं कि हम लोग वापस लौटते टाइम ट्रेन से आएंगे। माई डियर वी आर कमिंग बैक, कमिंग बैक का मतलब क्या होता है, वापस आना, ठीक है। वापस कैसे आ रहे हैं, सेज फादर वी आर कमिंग बैक बाय ट्रेन, हम लोग वापस जब रिटर्निंग होगी तो वो लोग ट्रेन से आएंगे। और जाते वक्त कैसे जाएंगे, तो जाते वक्त अभी की चॉइस पूरी हो जाएगी, अभी की मर्जी रहेगी, और आते वक्त कामना की मर्जी रहेगी। अभी एंड कामना आर हैप्पी, यानी कि बोथ द चिल्ड्रन आर हैप्पी, ठीक है। फादर ने दोनों को ही खुश कर दिया। ऑन फ्राइडे ऑल ऑफ देम गेट इनटू द शिप, अब गेट इनटू का मतलब होता है चढ़ना, बोर्डिंग, ठीक है। ये लोग शिप पे चढ़ जाते हैं। कौन से डे पे, फ्राइडे पे, फ्राइडे की बोर्डिंग रहती है। दे बोर्डेड इनटू द शिप, गेट इनटू का मतलब बोर्डिंग होता है। द शिप स्टार्ट सेलिंग, और फिर शिप जो है स्टार्ट हो जाता है सेल करना। सेल जो पानी पे ऐसे कोई भी बोट या स्ट्रीम जो भी चलती है तो उसको हम सेल कहते हैं। in the water, the ship starts sailing in the water, it takes 2 days to reach Goa, और वो 2 दिन लगता है उसे गोवा पहुंचने में। रिच का मतलब पहुंचना, एक रिच होता है, एक RICH रिच होता है, उसका मतलब अमीर होता है, ये रिच है, ओके। अवी एंड कामना हैव अ गुड टाइम, अभी और कामना दे एन्जॉयड अ लॉट देयर ऑन द शिप, ये शिप के ऊपर दोनों, गुड टाइम का मतलब होता है कि बहुत अच्छा टाइम बिताना, तो ये दोनों शिप के ऊपर बहुत अच्छा टाइम बिताते हैं। दे फाइंड अ स्नेल, स्नेल आपने देखा होगा, घोंघा जो बालू में रहता है, शिप समुद्र या फिर नदी के किनारे आपने देखा, बालू वाली जगहों पे ये रहता है, उसमें स्नेल ऑन द शिप। दे पुट इट इन अ
पेल, और वो उसे क्या करते हैं, पुट का मतलब डालना, वो उसे डाल देते हैं एक पेल में। पेल यानी कि बकेट, बकेट बाल्टी, एक बाल्टी में उसे, उस घोंगे को यानी कि उस स्नेल को डाल देते हैं। दे प्ले विथ इट, और वो उसके साथ खेलते हैं। नेक्स्ट डे इट रेन्स, नेक्स्ट डे क्या होता है, बहुत बारिश होती है। अभी हियर सम वन कॉलिंग, और अभी को एक आवाज़ आती है कि somebody was calling for help, help me, he runs out to see, वो दौड़ के जाता है और देखता है कि कौन चिल्ला रहा है हेल्प के लिए। कामना, वो लोग फ्रंट में आ जाते हैं, यहाँ देख रहे हो दोनों फ्रंट में आ गए हैं शिप के। कामना ऑल्सो रन्स आउट, कामना भी बाहर आ जाती है। आ स्मॉल बॉय इज ड्रॉनिंग इन द वाटर, स्मॉल बॉय इज ड्रॉनिंग इन द वाटर, एक छोटा सा लड़का डूब रहा होता है। अभी पिक्स अप अ चेन, अभी क्या करता है, एक चेन उठाता है शिप पर से। ही थ्रोज इट टू द बॉय, और उस लड़के के ऊपर फेंक देता है, बिकॉज दे वॉन्ट टू हेल्प द बॉय, इस छोटे से लड़के को जो डूब रहा है। ये दोनों जो भाई बहन है अभी और कामना, इसे बचाना चाहते हैं और शिप पर से एक चेन इसकी तरफ फेंकते हैं। थ्रो का मतलब फेंकना, अब पिक्सअप का मतलब उठाना, पिकअप मतलब उठाना, और थ्रो का मतलब फेंकना, लड़के की तरफ फेंक देते हैं। ही थ्रोज इट टू द बॉय, कौन फेंकता है, अभी फेंकता है चेन। ओके, द बॉय होल्ड्स द चेन, अब लड़का जो है उस, जैसे ये दोनों चेन उस तरफ डालते हैं, ये लड़का पकड़ लेता है जो डूब रहा होता है छोटा बच्चा। अवी एंड कामना पुल हिम अप, पुल हिम अप, पुल का मतलब खींचना और अप का मतलब ऊपर, पुल का मतलब खींचना और अप का मतलब ऊपर, ठीक है। तो अवी एंड कामना, दैट मीन्स दे पुल्ड हिम अप, उसको खींच लेते हैं इस छोटे से बच्चे को। द बॉय इज नाउ सेफ, अब ये लड़का बिल्कुल सेफ है। देयर इज अ ब्लड स्टेन ऑन हिज हेड, लेकिन उसके सर पे चोट लगी हुई थी। और देयर इज़ अ ब्लड स्टेन, ब्लड स्टेन का मतलब STAIN, स्टेन का मतलब दाग, ब्लड का दाग उसके माथे पर है क्योंकि उसे चोट लगी है। पानी के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, पत्थर होता है या फिर कोई और चीज़ है, तो उससे चोट लग सकती है। ओके, कम टू द नेक्स्ट पैरा। द 3 चिल्ड्रेन बिकम फ्रेंड्स, अब ये तीनों बच्चे क्या बन जाते हैं, फ्रेंड बन जाते हैं। अवी एंड कामना लेट द बॉय प्ले विद द स्नेल इन द पेल, अवी और कामना जो है उस बच्चे को भी, उन्होंने जो बकेट में स्नेल रखा था, छोटा सा जो घोंगा रखा था, उसे उसके साथ वो खेलने देते हैं इस बच्चे को भी। ये देख रहे हो उसके हाथ में है, ये देखो, इससे खेलने देते हैं, स्नेल है ये, ठीक है। पापा सेज यू आर गुड चिल्ड्रन, अब पापा जब देखते हैं कि इन बच्चों ने एक छोटे से बच्चे को की जान भी बचाई और उसके साथ दोस्ती करें और बहुत हिल मिल के खेल रहे हैं, तो वो बहुत खुश होते हैं और उन्हें अप्रिशिएट करते हैं। अप्रिशिएट मतलब किसी की बूस्टअप करना, जब कोई अच्छा काम करता है तो हम उसे बूस्टअप करते हैं। तो यहाँ क्या, आपको क्या लेसन मिल रहा है इस स्टोरी से, कि वी शुड ऑलवेज बी हेल्पफुल एंड ब्रेव, है ना। ये दोनों कैसे बच्चे हैं, दे आर ब्रेव, ये दोनों ब्रेव हैं क्योंकि इन्होंने इस बच्चे को बचाया है। ओके, नाउ in the next video we will do exercise. Now I am closing this video, so bye for now.